हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं एग्जाम पॉइंटर्स। फ्रेंड्स, बात करने वाले इस वीडियो में एसएसबी एलडीसी टाइपिंग टेस्ट के बारे में। जी हाँ, ब्रेकिंग न्यूज। टाइपिंग टेस्ट पैटर्न क्या रहने वाला है। टाइपिंग टेस्ट फॉन्ट में जो आपकी हिंदी और इंग्लिश की टाइपिंग होगी वो किस फॉन्ट पर करवाई जाएगी, कितने मिनट में करवाई जाएगी, कितने नंबर मिलेंगे आपको करवाने के बाद, और आपकी स्पीड जो है वो क्या रहनी चाहिए। ठीक है, टाइपिंग टेस्ट में देखिए बहुत छोटी छोटी गलतियाँ हैं, छोटी छोटी त्रुटियाँ हैं। अगर आप वैसी अगर गलती करते हैं तो आपको जो है फेल करने के पूरे पूरे चांसेस रहेंगे। लेकिन इसलिए मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ जिससे आप उन गलतियों को ना करें, क्योंकि देखिए आपकी वो गलती आपकी सारी मेहनत को जो है तबाह कर सकती है। ठीक है, तो आप उस चीज़ को बहुत ध्यान से और बहुत बारीकी से इस पूरी वीडियो को समझिएगा जिससे आप ये गलती को ना करें। बहुत छोटी छोटी गलती हैं, अगर आप वो टाइपिंग में वैसी गलती करते हैं तो आपको जो है फेल कर दिया जाएगा। टाइपिंग टेस्ट की डेट क्या रहने वाली है वो भी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, तो पूरी वीडियो को बने रहेगा बिना स्किप किए। एग्जाम पॉइंटर चैनल को अपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो फ्रेंड्स कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। RSM SSB SSSC SSC रेलवे की सभी वैकेंसी, ऑल इंडियन गवर्नमेंट वैकेंसी जो भी आती है सबसे पहले वीडियो बनाकर आपको प्रोवाइड कराई जाती है। तो चलते हैं फ्रेंड्स न्यूज की तरफ। ठीक है फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं RSM SSB LDC हिंदी इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट 2018। ठीक है, तो यहाँ पर जो है बात करने वाले हैं LDC ग्रेड सेकंड जूनियर असिस्टेंट हिंदी टाइपिंग टेस्ट। सभी छात्रों को हम बता दें कि जो आपकी टाइपिंग टेस्ट डेट है वो ऑफिशियली अपडेट की जाएगी, आगे हम बात करेंगे उस डेट के बारे में। लेकिन यहाँ पर थोड़ा और आपको बता दूँ, आप देखिए बता दूँ, जो आपकी टाइपिंग टेस्ट के लिए करीबन 36,000 अभ्यर्थियों को जो है, ठीक है, 36,000 कुछ अभ्यर्थियों को क्वालिफाई किया गया है आपकी टाइपिंग टेस्ट के लिए जो आपने परीक्षा दी थी उसमें। टाइपिंग टेस्ट से संबंधित आपको हमारी सब यहाँ पर जो है सभी अपडेट वीडियो के माध्यम से मिलते रहेंगे। ठीक है, आगे हम बात कर लेते हैं कि जो आपकी टाइपिंग टेस्ट है वो संभावित है मई और जून में कराने की, क्योंकि तब तक आपका हो सकता है आपका लोकसभा इलेक्शन भी खत्म हो जाए। और आपकी जो है देखिए अभी तो फिलहाल उम्मीद नहीं है, क्योंकि जो आपकी टाइपिंग टेस्ट डेट है वो तो ऑफिशियली अपडेट की जाएगी, लेकिन हम एक्यूरेट डेट नहीं बता सकते, लेकिन अप्रोक्सीमेट जो है वो आपकी मई जून में जाकर करीबन आपकी जो टाइपिंग टेस्ट है वो कंडक्ट करवाई जाएगी। ठीक है, लेकिन यहाँ पर हम आगे पूरा बात करेंगे। ठीक है, देखिए डेट को देख करके यहाँ पर आप वीडियो नहीं जाइएगा, क्योंकि बहुत छोटी छोटी गलती हैं वो हम आपको बताएंगे। बहुत छात्र ऐसी गलती कर देते हैं, तभी तो कहते हैं कि टाइपिंग टेस्ट बहुत टफ होता है, टाइपिंग टेस्ट बाहर कर दिए जाते हैं। ठीक है, तो इसीलिए मैं आपको बताऊंगा कि उन गलतियों को यहाँ पर पूरी वीडियो में मैं बताऊंगा, उन गलतियों को ना करें। ठीक है, पूरा पैराग्राफ है वो आपको मैं बताऊंगा। ठीक है, जो आपकी स्पीड टेस्ट यानी गति परीक्षण रहने वाला है उसमें क्या होगा, हिंदी एंड इंग्लिश दोनों भाषाओं में परिच्छेद को लाइन वार एक लाइन के बाद दूसरी लाइन प्रदर्शित किया जाएगा तथा आपको लाइन वार ही टाइपिंग करना है। अंग्रेजी में परिच्छेद 500 शब्द का होगा, जबकि हिंदी में परिच्छेद जो आपका होगा 400 शब्दों का, यानी कि दो पैराग्राफ दिए जाएंगे, टॉपिक दिए जाएंगे, वो 500 का इंग्लिश में होगा वर्डों का, और जो हिंदी में पैराग्राफ आपको वो 400 वर्डों का होगा। दोनों भाषाओं हेतु 10-10 मिनट दिए जाएंगे, यानी कि इंग्लिश और हिंदी दोनों के लिए 10-10 मिनट अलग अलग दिए जाएंगे। जो दोनों भाषाओं की गति परीक्षण 1 मिनट का अंतराल दिया जाएगा। ठीक है, यानी कि जो आपकी टाइपिंग टेस्ट की जो स्पीड होगी वहां पर आपको जो है देखा जाएगा, इसमें जो स्पीड टेस्ट होती है उसमें आपको देखा जाएगा कितने मिनट में आपने कितने वर्ड लिख दिए, वो आपका परीक्षण कराया जाएगा। और साथ में ये भी देखा जाएगा कि आपने वहां पर कितने वर्डों को जो है गलत किया है। ठीक है, यानी कि वहां पर आपकी एक्यूरेंसी साथ ही आपकी टेस्ट स्पीड पूरा वहां पर जो है मायने रखेगी। ठीक है, तो इतना ध्यान रखें, गलती ना करें, अपना जो है वर्ड को सही लिखें। ठीक है, कोई भी वर्ड छोड़े नहीं बीच में, जैसा कि आपने कोई वर्ड लिखा तो बीच में बहुत सा मिस हो जाता है यानी छूट जाता है, तो उस वर्डों को बहुत ध्यान रखें, गलती ना करें, क्योंकि वहां पर आपकी एक्यूरेंसी साथ ही आपकी स्पीड टेस्ट जो है वो दोनों ही मायने रखेगी। ठीक है, जो आपकी अंग्रेजी में प्रत्येक 100 शब्दों का सही टाइपिंग करने में 5 अंक मिलेंगे, हिंदी में 80 शब्दों को सही करने में 5 अंक मिलेंगे। ठीक है, यानी कि अगर आप इंग्लिश में 100 शब्द सही लिखते हैं, 100 वर्ड, तो आपको 5 नंबर, और हिंदी में 80 वर्ड सही लिखते हैं तो आपको 5 अंक दिए जाएंगे। आगे हम बात कर लेते हैं दूसरा टेस्ट जो आपका होगा इफिशियंसी टेस्ट। इफिशियंसी टेस्ट में क्या होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में सारणी के रूप में दिया जाएगा आपको प्रश्न पत्र। ठीक है, जिसमें आंकड़ों के निम्न सूत्र संयोजन करते हुए सामान्य कार्यालय उपयोगी आधारित प्रश्नों को पूछे जाएंगे।
इस भाग के प्रत्येक भाषा हिंदी और इंग्लिश 25 अंक का होगा। ठीक है, जो प्रश्न पत्र आपका होगा हिंदी और इंग्लिश वो 25 अंक का होगा। प्रत्येक प्रश्न पत्र को हल करने में 10 मिनट का समय दिया जाएगा, यानी कि स्पीड टेस्ट में भी 10 मिनट और इसमें भी आपके लिए 10 मिनट दिया जाएगा। ठीक है, आपको मैं बता दूं जो इंग्लिश में जो आपका टेस्ट होगा वो कैलिबरी फॉन्ट पर करवाया जाएगा, और हिंदी में जो होगा वो देवनागरी 010 फॉन्ट पर आपका जो है करवाया जाएगा टाइपिंग टेस्ट। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर दोनों हिंदी और इंग्लिश के टाइपिंग फॉन्ट दिए हुए हैं, किस पर आपका किस फॉन्ट पर टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा। आगे यहाँ पर जो बताया गया है कि क्या गलती आपको नहीं करनी है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है देखिए बहुत छोटी छोटी गलती जो अभ्यर्थी वहाँ पर कर देते हैं। टाइपिंग करते समय इन त्रुटियों से बचना चाहिए। गलत वर्ड नहीं लिखना है, जो मैंने शुरू में ही आपको बता दिया कि आपका जो है वहाँ पर एक्यूरेंसी साथ ही आपकी स्पीड देखी जाएगी, इसलिए गलत वर्डों को बिल्कुल ना लिखें। हो सके वहाँ पर जितना भी देखिए, अगर वहाँ पर वर्ड में लिखा है देखिए अगर वर्ड में कोई बिंदी भी लगी है ऊपर, ठीक है, तो उस बिंदी को लगाना बिल्कुल नहीं भूलिए। अगर आपने बिंदी नहीं लगाई तो आपको वहां पर वर्ड जो है गलत माना जाएगा। ठीक है, ऐसे समझिएगा, अगर कहीं पर लिखा है इस तरह से संभावना, ठीक है, तो वहां पर आपको करना क्या है कि वहां पर आपको ये बिंदी जो ऊपर लग रही है सा के ऊपर, ठीक है, इस बिंदी को लगाना बहुत ही जरूरी है। अगर वो बिंदी भी आप भूल जाते हैं तो आपका जो है वहां पर गलत वर्ड माना जाएगा, तो इस चीज का बहुत ही ध्यान रखें। ठीक है, आगे बताया गया है गलत वर्ड शब्द या अंक लिखना, विराम चिन्हों को यथावत प्रयोग ना करना, शब्द जो है अंतराल की त्रुटि में करना, वर्ड शब्दों का अंकों का छूटना। मैंने आपको शुरू में बताया कि आपका कोई वर्ड बीच में छूटना नहीं चाहिए। ठीक है, जब वीडियो स्टार्ट हुई तभी मैंने आपको बता दिया कि वर्ड कोई भी छूटना नहीं चाहिए। वर्णों शब्दों अंकों पंक्तियों को पुनरावृत्ति करना, यानी कि द्वारा द्वारा कोई वर्ड लिखना नहीं चाहिए आपका। अंग्रेजी में कैपिटल एवं स्मॉल लेटर यथावत प्रयोग ना करना। ठीक है, हिंदी में मात्रा को यथावत प्रयोग ना करना, मात्राओं में की गई अनावश्यक आवर्ती, वर्णों का टंकन उचित प्रकार से करना, यानी कि बहुत सी बातें हैं यहाँ पर ध्यान रखनी है। जहां पर आपकी जो है मात्रा लगी है वहीं पर मात्रा लगाएं, फालतू की इधर उधर मात्रा नहीं लगाएं। और यहाँ पर जो आपको बताया गया हिंदी में जो मात्रा है वो भी सही से लगाएं, और अनावश्यक यानी फालतू की लगी है यहाँ पर, वहां पर जब आपकी इस टॉपिक में मात्रा नहीं दी है तो आप मात्रा वहां पर नहीं लगाएं। ठीक है, इंग्लिश में कैपिटल लेटर स्मॉल लेटर, वहां पर अगर कैपिटल दिया तो कैपिटल में लिखें, अगर स्मॉल लेटर दिया तो स्मॉल लेटर में ही लिखें। यानी आप वहां पर दिया है कैपिटल लेटर और आप लिख दें स्मॉल लेटर तो वहां पर भी आपकी त्रुटि पाई जाएगी। ठीक है, तो इस चीज का बहुत ध्यान रखें। कंप्यूटर टेस्ट में जो आपका टंकण होगा हिंदी में, वो आपका गति परीक्षण स्पीड टेस्ट जो होगा 10 मिनट का होगा, जिसमें 25 अंक आपको दिए जाएंगे। ठीक है, तो मैक्सिमम कोशिश करें, ज्यादा से ज्यादा आपके पास अभी टाइम है। जिन अभ्यर्थियों की टाइपिंग टेस्ट सही नहीं है वो अपनी टाइपिंग टेस्ट की सही से तैयारी कर लें। यहाँ पर 10 मिनट में 25 अंक आपके इंग्लिश में भी दिए जाएंगे एफिशिएंसी टेस्ट में, यही आपका इंग्लिश में भी है। ठीक है, यहाँ पर तो ये रहा आपका, तो मैंने जो था वो मैंने आपको सभी बता दिए। ठीक है, देखिए जिसकी एकदम एक्यूरेट डेट जहाँ पर जो है पब्लिश की जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट पर, हम तुरंत आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो देखने के लिए। एग्जाम पॉइंटर आपको हर अपडेट वीडियो के माध्यम से बताता रहेगा। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। फ्रेंड्स लाइक कीजिए, चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा।